यदि आपके टाटा प्ले सेट टॉप बॉक्स को साउंड इशू आ रहा है तो आप सही वीडियो देख रहे हो। इस वीडियो को फॉलो कीजिए। टाटा प्ले रिमोट से सेटिंग बटन प्रेस कीजिए। आपके सामने इस प्रकार से मेनू ओपन हो जाएगा। इसमें यूजर सेटिंग सेलेक्ट कीजिए। नेक्स्ट फोल्डर में साउंड सेटिंग सेलेक्ट कीजिए। साउंड सेटिंग में प्रीफर्ड ऑडियो फ्रॉम HDMI, इसमें डॉल्बी डिजिटल या फिर डॉल्बी डिजिटल प्लस है तो आपको PCM करना है। यह सेटिंग सेव करने के लिए ब्लू बटन प्रेस कीजिए। इस सेटिंग की वजह से साउंड संबंधित प्रॉब्लम जैसे कि सेट टॉप बॉक्स से साउंड कम ना होना, या फिर HD चैनल लगाने पर साउंड बंद हो जाना, या फिर साउंड रुक रुक कर चलना, ऐसे कई प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं।